ये जी था, इसकी स्पीड चेक करें, बहुत तेज़ है। ऐसा लगता है जैसे हमारे कान में फटना हो। ये साथ से गुजर रही है और बिल्कुल कुछ सुनाई नहीं दे रही, बस इसकी आवाज़ ही सुनाई दे रही है और बहुत छटाके से जा रही है। ये कमाल की गाड़ी है ये। बहुत लंबी है, इसकी बोगियाँ बहुत बड़ी हैं।